AMD Ryzen 5 5600 के साथ B550M के मदरबोर्ड और साथ में 16 GB जिसकी लेटेस्ट रैम, उसके साथ मिनिमम 500 GB NVMe SSD और गेमिंग के लिए 9060 XT 16 GB अलॉन्ग विद डीप कूल की PL650D फॉर पावरिंग इट अप और कोई भी 3 से 4 हजार रुपए का केस। अगर तुम इन सबको साथ में असेंबल करते हो 90,000 रुपए का बहुत अच्छा गेमिंग पीसी बन जाता है विद अ ग्राफिक कार्ड जिसके अंदर 16 GB VRAM है, जो कि तुम्हारे गेमिंग को नेक्स्ट लेवल लेके जाएगी, चाहे वो 1080p हो या फिर 2K हो। बाकी 1 लाख रुपए में कौन सा पीसी बिल्ड कर सकते हो, इसके ऊपर कल एक रील आने वाली है, तो उसके लिए फॉलो करके रख लो।